अभी तो सर मैं लेट भी पाता हूँ, ऐसे भी शुक्र अल्लाह। अच्छा, नाइट की क्या कंडीशन थी, सो पाते थे इस टाइम आप? हाँ जी, आज तो अच्छे, आज आराम छपी है। और अब से 2 दिन पहले कुछ नहीं, क्या दिक्कत हो रही नींद ही नहीं की बिल्कुल ही। बिल्कुल नहीं थी, ठीक है। ओके, बाकी अब आपको कैसा लग रहा है हमारे ट्रीटमेंट में? शुक्र अल्लाह का, बेशक, शुक्र अल्लाह का। बहुत बढ़िया। बढ़िया ठीक है, आपके जैसे जो लोग हैं कश्मीर में भी हैं ऐसे, उन्हें क्या मैसेज देना चाहोगे आप? उनको तो मैसेज यही है, ऑपरेशन से, इस दर्द से ऑपरेशन से बचना चाहिए। तो यहाँ आके इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा, बिना सर्जरी? बिना सर्जरी के इंशाल्लाह। आप लेटिए इधर। पेशेंट बेसिकली ड्राइवर हैं और लॉन्ग ड्राइविंग इनकी रहती है, लंबा डिस्टेंस का रहता है इनका ड्राइविंग का, उसी वजह से इनका पोस्चर आउट हुआ था। डिस्क स्लिप के साथ जो बोन है इनकी, जो हड्डी है वो भी खिसक गई थी। डिफियर